ये वाला जो ऊपर जला हुआ था, ये जो 1 के का रेजिस्टेंस है यहाँ पे जला हुआ था, तो मैंने यहाँ से निकाल के और डायरेक्ट नीचे सोल्ड कर दिया है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यू लाइक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको 4440 एम्पलीफायर को रिपेयर करके दिखाएंगे। तो दोस्तों प्रॉब्लम इसमें ये है कि जो हमारा दोनों चैनल है उसमें जब हम स्पीकर को कनेक्ट करते हैं तो हमारा हमिंग आता है और आवाज़ भी आता है, लेकिन बिल्कुल कम आता है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको प्रॉब्लम चेक करके दिखाते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ से हम इसको ऑन कर लेते हैं। ये ऑन हो चुका है और देख सकते हैं USB वाले में सप्लाई आ चुका है। और यहाँ पर मैंने स्पीकर को कनेक्ट कर रखा है बैक साइड में, और ये रहा। तो इसमें जो आवाज़ है दोस्तों, ये यहाँ से बिल्कुल मैं फुल कर रखा हूँ, यहाँ बिल्कुल फुल है। बस इतना ही इसमें साउंड है। तो दोनों चैनल पे दोस्तों वही हाल है। और यहाँ पे जो दोस्तों आईसी भी है, कुछ खास हिट नहीं हो रहा है, बट ऐसे में कोई ज़रूरी नहीं है कि जब आईसी हिट होगा तभी हमारा ये आईसी ख़राब है। और ऐसे दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आता है, ज़्यादातर प्रॉब्लम उसी कंडीशन में आता है जैसे कि आपके घर पे 220 वोल्ट एसी सप्लाई कम होता है, फिर भी आप एम्पलीफायर को चलाते हो, इस पे स्पीकर कनेक्ट रहता है, तब ये ज़्यादातर प्रॉब्लम आता है। और ट्रांसफार्मर में क्या है कि अगर आपका ट्रांसफार्मर ज़्यादातर, तो एम्पलीफायर में ऐसा ही होता है, ट्रांसफार्मर ही होता है, एसएमपीएस से बहुत कम लोग चलाते हैं, कम सप्लाई होता है। अगर 150 भी रहता है तो हालांकि ये ट्रांसफार्मर सप्लाई को कट नहीं करता है, वो चलने देता है, आवाज़ में जो क्वालिटी है कम देता है, और फुल आवाज़ में बजाते रहते हो उसी कंडीशन में ऐसा ही प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो आप कोशिश करें कि 200 प्लस हो या 180 के आसपास समथिंग, ये चल जाएगा। अगर 150 के आसपास में वोल्टेज है तो आप ज़रूरी इसको बंद करें, और अगर बजाना चाहते हो तो आप इसको कम साउंड में बजाएं। फुल साउंड में बजाओगे तो ये बार बार ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, ज़्यादातर यही चांस होता है इसका ख़राब होने का। ठीक है, कि मल्टीमीटर से आईसी को चेक कर लेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको बॉडी से थोड़ा हमें निकालना पड़ेगा, क्योंकि इसमें हमें मल्टीमीटर को बनेगा नहीं इसमें हमारा वोल्टेज रेंज चेक करने में। तो यहाँ पे हम इसको खोल लेंगे और उसके बाद इसको हम चेक करेंगे इसके आईसी पे, जो हमारा वोल्टेज हमारा कैसा आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हम डीसी वाले पे पॉइंट करके चेक कर लेते हैं। तो हम आईसी को चेक करेंगे, तो यहाँ पे हमारा प्रॉपर वोल्टेज है, और एक प्रॉप्स को यहीं पे रहने देंगे, और ये ब्लैक वाले को हम ले चलेंगे स्पीकर के आउटपुट पे। 7 दूना 14, 7 दूना 14, मतलब यहाँ पे तो दोस्तों हमारा वोल्टेज बिल्कुल सही शो कर रहा है। बट हमारा यहाँ पे मैंने देखा कि यहाँ पे जो 2 नंबर पिन है हमारा ऑडियो सिग्नल भी यहाँ पे मिल रहा है, और हो सकता है यहाँ पे कार्ड में प्रॉब्लम हो। तो इसका जो कार्ड का यहाँ पे हमारा जाता है उसको हम निकाल लेंगे, और पहले हम चेक करेंगे इसको। डायरेक्ट यहाँ से ले लेंगे और इसको डायरेक्ट आईसी पर लगा कर देखेंगे जहाँ पे हमारा ऑडियो सिग्नल मिलता है। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा जो फॉल्ट है कहाँ से है। यहाँ पे हमारा आईसी भी सही है। तो चलिए हम दूसरे चैनल को भी चेक कर लेते हैं कि जो हमारा यहाँ पे साउंड है दूसरे चैनल पे कैसा आ रहा है। ठीक, तो यहाँ दूसरे चैनल को भी हम चेक कर लेंगे। और दूसरा चैनल पे भी हमारा एम्पलीफायर कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जब मैंने आईसी को चेक किया मल्टीमीटर से, तो दोनों आईसी हमारा बिल्कुल सही था।
शुरू में मुझे ऐसा लगा कि जो साउंड कम था तो उसके वजह से आईसी ख़राब होगा, लेकिन मैंने जब इसको चेक किया तो ये आईसी हमारा बिल्कुल ठीक है। और ऑडियो इनपुट जो हमारा डायरेक्ट यहाँ पे बेस टेबल में इनपुट होता है, उसको जब मैंने डायरेक्ट यहाँ से हटाकर यहाँ पे लगाया तो हमारा यहाँ पे साउंड जो है बिल्कुल अच्छा खासा दे रहा है। दोस्तों यहाँ पे मुझे चेक करने के बाद मुझे एक थोड़ा सा डाउट लगा रेजिस्टेंस के ऊपर, जो कि बेस टेबल में पावर सप्लाई के बीच में एक रेजिस्टेंस लगा होता है, जो कि मेन पावर सप्लाई के थ्रू हम एक रेजिस्टेंस के जरिए हमारा यहाँ पे जो हमारा बेस टेबल सर्किट है, और यहाँ पे हमारा शायद ये साउंड फिल्टर के लिए यहाँ पे ये सर्किट बनाया गया है। तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस मुझे कुछ काला नज़र आ रहा है, लेकिन उतना भी काला नहीं है, लेकिन मुझे ये डाउट लग रहा है। तो चलिए यहाँ पे ये जो देख पा रहे हो अंदर, ये वाला यहाँ पे जो डायरेक्ट यहाँ से यहाँ आता है इस सेक्शन में बेस टेबल में, तो चलिए इसको हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों हमारा बिल्कुल यहाँ पे अंदर काला पड़ा है, और ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों ये हमारा ये लगभग यहाँ पे 1 किलो ओम का रेजिस्टेंस लगा होता है। तो यहाँ पे हम 1 किलो ओम का यहाँ पे एक नया सा रेजिस्टेंस इसमें डाल देंगे। तो चलिए यहाँ पे ये जो मैंने यहाँ से निकाला हुआ था, तो यहाँ पे पावर सप्लाई नहीं मिलने के कारण भी ऐसा होता है। तो चलिए हम इसको यहाँ पे लगा देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको नीचे से ही इस रेजिस्टेंस को लगा दिया है। ये वाला जो ऊपर जला हुआ था, ये जो 1 के का रेजिस्टेंस है यहाँ पे जला हुआ था, तो मैंने यहाँ से निकाल के और डायरेक्ट नीचे सोल्ड कर दिया है। तो चलिए हम इसको एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ऑन कर देता हूँ, USB drive। और सही में दोस्तों हमारा जो यहाँ पे ये कोई हीट भी नहीं हो रहा है जिससे ये फिर से जल सके। ठीक, तो दोस्तों यहाँ पे हमारा दोनों चैनल बिल्कुल सही से काम करने लगा है। मुझे लगा कि इसका आईसी ख़राब था, बट यहाँ पे जो हमारा बेस टेबल के सेक्शन में यहाँ पे जो रेजिस्टेंस लगा था जिससे हमारा पावर सप्लाई इसको इनपुट होता है, वही थोड़ा हमारा डैमेज था। वो इसमें सप्लाई आ रहा था, बट हमें उतना नहीं आ रहा था जितना दूसरे वाले बोर्ड में आना चाहिए। तो अगर आपके पास भी ऐसा प्रॉब्लम का एम्पलीफायर है तो आप ज़रूर चेक कीजिए। आप सब स्टेप बाय स्टेप चेक कीजिए, क्योंकि ऐसा हर बार नहीं होता है कि आपका ऐसे ही ख़राब हो सकता है। तो हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।